प्राथमिक विद्यालय पचैंडा कला नंबर 1 कक्षा 1 के छात्रों का ध्वनि से परिचय कराने की एक गतिविधि। देखो बच्चों, जैसे होता है, अब गमले में कितनी आवाजें आती हैं? देखो कितनी आवाजें आई गमले में? 3। बिल्कुल ठीक। लवीश, अब आप बताओ, आलू, आलू में कितनी आवाजें हैं? 2। ठीक है। अब ये शिवम, आप बताओ, इमली में कितनी आवाजें आती हैं? 3। बहुत बढ़िया, शाबाश। आप बताओ आर्यन, कमला, हाँ कितनी? 3 आवाजें। आप बताओ, भालू, कितनी आवाजें आई? 2। बहुत बढ़िया। आयुषी, अब आप बताओ बेटा, किसान, बताओ कितनी आवाज आई? करके ताली करके दिखाओ। हाँ, किसान, किसान, ठीक है। अब आप बताओ बेटा, खड़े हो जाओ। राजा, कितनी कितनी आवाजें आई इसमें? 2। पहली आवाज कौन सी थी और आखिर वाली आवाज कौन सी आई? जा। बिल्कुल ठीक। पहली आवाज आई रा और जो बाद में आवाज आई वो है जा। ठीक है। अब बताओ शिवम, आप बताओ, बरगद, कितनी आवाज आएगी? 4 आवाजें। ताली बजाओ सभी बच्चे इसके लिए, बहुत बढ़िया। अब आप बताओ बेटा, गोभी, कितनी आवाजें आई? बहुत बढ़िया, 2 आवाजें। सुधांशु, आप खड़े हो बेटा, आप बताओ, पूरी, पूरी, कितनी आवाज आई? आप करके दिखाओ। पूरी, हारी। अब आप बताओ बेटा, मूली, कितनी आवाज आई? 2। आप खड़े हो जाओ बेटा। अब आप बताओ, गमला,